few moments later. ये देखो दोस्तों, मैं बकरी चरा रहा था और साथ साथ पढ़ाई कर रहा था और बकरियां मेरी चर रही हैं। ये भाई साहब चरते चरते इनका जो है मन उब गया अब, तो ये उतनी दूर थे, वहाँ से यहाँ पे मेरे पास आ गए हैं मार करने के। ये इनको मार करना बहुत अच्छा लगता है, मुझसे मार करेंगे, उसके बाद मन उब जाएगा तब जाके तब जाके चरने जाएंगे। काफ़ी दम है यार, मेरा हाथ दर्द करने लगा। ये इसका सिस्टम मैं आ रहा, पन्ना चबा रहा, मना कर रहा तो मार रहा है मेरे को। ऐसा है, क्या बताएं। चैनू मैनू हट।